तो ये जो पूरा पीसी बिल्ड है 30,000 रुपीज का एक गेमिंग पीसी बिल्ड है विद 8 GB ग्राफिक कार्ड। तो कुछ में क्या क्या कंपोनेंट्स यूज किए? फर्स्टली आप हमारे इधर से कोई भी गेमिंग सेटअप बिल्ड करोगे तो आपको एक गेमिंग कीबोर्ड माउस कॉम्बो और एक 2.0 स्पीकर फ्री मिलेगा। इसमें प्रोसेसर है Ryzen 5 का 5500 प्रोसेसर है, 6 कोर 12 थ्रेड का, गीगाबाइट का B450M के मदरबोर्ड आएगा, 16 GB की 3200 मेगाहर्ट्ज की XPG की रैम आएगी, 500 GB की क्रूशियल की NVMe SSD आएगी, रेडियन का RX 580 8 GB VRAM वाला ग्राफिक कार्ड आएगा, एंटी स्पोर्ट्स का 550 वॉट का 80+ ब्रॉन्ज सर्टिफाइड पावर सप्लाई आएगा, आइस मास्टर का 3 RGB फैन वाला कैबिनेट आएगा। ये कंप्लीट सेटअप आपको जाएगा 30,000 में। तो गाइस अगर कोई कंप्लीट 30,000 में पीसी बिल्ड बाय करना रहेगा तो आप आज डिजिटल अलायंस को जरूर कांटेक्ट कर सकते हो। खुश भाई का नंबर मैंने पिन कमेंट में दे दिया।